हेलो फ्रेंड्स एंड वेरी गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी ठीक होंगे। तो आज जो मैं आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं वो JOIT के एग्ज़ाम से रिलेटेड है। एक वीडियो मैंने डाला था जिस दिन इसका एग्ज़ाम हुआ था 21 मार्च को। तो उसमें जो जनरल स्टडी का पोर्शन था उसके ऊपर मैंने एक वीडियो डाला था उसके आंसर की को लेके। और इसमें बहुत सारे जो कैंडिडेट्स थे वो ये कमेंट में पूछ रहे थे कि इसमें इसकी कितनी कट ऑफ रहने वाली है। तो लगभग 100 200 300 लोगों के कमेंट्स उसमें रहे और उसके उसके बेस के ऊपर और डिफरेंट डिफरेंट जो सोर्सेज थे मेरे उसके बेसिस पे मैंने इसको स्टडी किया। और मेरी अपनी जो एक्सपीरियंस है कि इसमें कितनी कट ऑफ रहने वाली है उसके ऊपर और किन लोगों को उसमें किन कैंडिडेट्स को टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए, इसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा। तो आपने डिफरेंट डिफरेंट जो सोर्सेज है उससे इंफॉर्मेशन कलेक्ट भी कर ली होगी। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस भी आपने देखे होंगे। लेकिन मेरा इसमें जो अनुमान है मैं उसके ऊपर आपसे बात करूंगा। तो इससे पहले कि मैं इसके ऊपर चलूं, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि इसमें वैकेंसीज कितनी थी आपकी फाइनली। तो इसमें ये लेटेस्ट जो नोटिफिकेशन आया है उसमें जो फर्स्ट एडवर्टाइजमेंट हुआ था आपका 23/9/2020 को ये एडवर्टाइजमेंट हुई थी इसकी। और उसमें 1116 पोस्टें इसमें एडवर्टाइज की गई थी 817 कोड के तहत। और उसमें फर्दर फिर इसका एडेंडम आया और इसमें 709 पोस्ट जो है वो उसको इंक्रीज किया गया, बढ़ाया गया। और टोटल वैकेंसी जो है वो हमारी 869 वैकेंसीज इसमें थी। लेकिन इसमें से अभी जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आई है इसमें से एक जो वैकेंसी है इसको एक्सक्लूड कर दिया गया है। तो टोटल हमारे पास जो वैकेंसी है एट प्रेजेंट वो टोटल वैकेंसी जो है वो 868 वैकेंसी जो है वो हमारे पास रह जाती है। अब मैं इसमें ज़्यादा आपको उलझाने की कोशिश नहीं करूंगा। जो मेरे पास कमेंट्स आए थे या जिन लोगों से मैंने बहुत सारे लोगों से बात भी की कि इसमें क्या रहने वाला है, तो इसमें ऐसा है कि जो कंप्यूटर का पोर्शन था 120 क्वेश्चंस थे वो बहुत ही हाई लेवल का था, बहुत ही टफ था। तो उसमें से इवन की जो BGDCA जिन्होंने किया था या BCA जिन्होंने किया था वो भी उसको नहीं कर पाए हैं। तो उसमें से ये मान के मैं चल रहा हूँ कि उसमें से जिसके तुक्के लगे होंगे 10-20 क्वेश्चंस, 10-20 नंबर उसमें से जिसके तुक्के लगे होंगे वो। और इसमें जो जनरल स्टडी का पोर्शन था मेनली जो 50-50 क्वेश्चंस थे वो ही इसमें मेन थे। तो 50 में से सबके 50 के 50 तो ठीक नहीं होंगे, उसमें से किसी के 40 ठीक होंगे, किसी के 35 ठीक होंगे, किसी के 45 ठीक होंगे, है ना। और किसी के 48 हार्डली जो है इसमें 20-25 मार्क्स, 20 मार्क्स जो है 15 और 20, क्योंकि हाफ मार्क्स का ये क्वेश्चन था तो 50 क्वेश्चन से तो 25 नंबर इसके हुए। तो 20 को लेके आप चलिए 15 और 20 के बीच में इसमें जो है 22 तक इसमें मार्क्स रहे होंगे सब कैंडिडेट्स के। और उसके अलावा जो 120 में से जिसके जितने तुक्के लगे होंगे तो मुझे नहीं लगता है कि उसमें से 30 या 35 नंबर से ज़्यादा कोई जो है वो कैंडिडेट स्कोर कर पाया होगा। तो इसमें हम एक्सेप्टेड जो कट ऑफ है उसको मान के चल रहे हैं कि टोटल जो वैकेंसीज है वो 100 एंड 1858 है, 1858 इसमें वैकेंसीज है। और इसमें टाइपिंग के लिए कितने कैंडिडेट इनवाइट किए जाएंगे, तो इसमें 10 टाइम जो है, क्योंकि पहले 5 टाइम इसको इनवाइट किया जाता था। जो पिछली बार JOIT का एग्जाम हुआ था उसमें 5 टाइम मतलब एक पोस्ट के ऊपर जो है वो 5 कैंडिडेट को टाइपिंग के लिए बुलाया गया था। क्योंकि अब जो डॉक्यूमेंट की जो वेरिफिकेशन होती है उसी में ही 10 टाइम जो है वो कैंडिडेट्स को इनवाइट किया जाता है। तो इस बार जो है 10 टाइम कैंडिडेट जो वो इनवाइट किए जाएंगे। तो इसको मल्टीप्लाई करें अगर हम 1858 को 10 से, तो ये हमारा आता है 18,580। तो लगभग इसमें कुछ एक जो OBC या दूसरी जो कैटेगरी है उसमें ज़्यादा कैंडिडेट भी बुलाए जाते हैं, 6 टाइम बुलाए जाते हैं, या SC ST है आपका, ठीक है। तो इसमें हम मान के चल रहे हैं कि 20,000 जो कैंडिडेट्स है लगभग उनको जो है वो टाइपिंग के लिए कॉल किया जाएगा। अप्रोक्सीमेटली जो 20,000 कैंडिडेट्स हैं उनको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो बहुत चांसेस है इसमें आपके सिलेक्ट होने के, क्योंकि जो टाइपिंग है वो काफ़ी
इम्पॉर्टेंट पार्ट है। और इसमें जो लो मेरिट वाला कैंडिडेट है, चाहे जनरल कैटेगरी में है, चाहे एसटी में है, एससी में है, या ओबीसी है में है, ईडब्ल्यूएस में है, उनके भी लास्ट में जो उसके सिलेक्शन के काफ़ी चांसेस रहते हैं। इसका एक कारण होता है कि हो सकता है जो टॉप मेरिट में कैंडिडेट्स है वो टाइपिंग को क्वालिफाई नहीं कर पाए, क्योंकि टाइपिंग क्वालिफाई करना सबके बस की बात नहीं है। वहाँ पे बहुत सारे जो कैंडिडेट्स है वो हड़बड़ा जाते हैं या ओवर कॉन्फिडेंस में जो है उनसे गलतियाँ हो जाती हैं। तो इसमें जो पेशेंस से इसको करता है उसके चांसेस जो सिलेक्शन के काफ़ी इसमें रहते हैं। तो इसमें जो मेरा एनालिसिस है, मैं एक इसमें लेके चल रहा हूँ कि जनरल कैंडिडेट्स है, क्योंकि जनरल में काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं, तो जिसके 38 से लेकर 45 के बीच में जो स्कोर है उसको टाइपिंग की तैयारी जो सीरियसली कर देनी चाहिए। और हो सकता है 45 तक का जो आपका इसमें 40 से ऊपर जो वो फाइनल सिलेक्शन भी हो जाए, है ना, क्योंकि इसमें मेरिट नीचे आ जाएगी फिर जब टाइपिंग के बाद आपका ये उसके लिए बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो टाइपिंग की अगर आप तैयारी कर देते हैं, अगर कॉल नहीं भी आती है तब भी टाइपिंग की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसमें कोई बुराई नहीं है, आपकी टाइपिंग आने वाले समय में जो वो काम आएगी। तो 38 से लेकर 38 से लेकर 45 तक जनरल कैटेगरी में जिसका स्कोर है, मैं इसमें ज़्यादा कन्फ्यूज नहीं करूँगा, मोटा मोटा मैं आपको बताता हूँ, बाकी आपने वीडियो देख लिए होंगे। तो उनको जो है वो टाइपिंग की तैयारी सीरियसली स्टार्ट कर देनी चाहिए, और स्टार्ट भी कर दी होगी बहुत सारे कैंडिडेट्स ने, लेकिन आप इसको स्पीड अप कीजिए। इसके बाद ईएसडब्ल्यू में 38 से लेकर 45 के बीच में, है ना, 40, 42, 45 इसके बीच में जिसका स्कोर है वो ईएसईडब्ल्यूएस में वो इसमें आ जाएगा। और एससी और एसटी में जो है 35 से लेकर 40 तक जो कैंडिडेट स्कोर कर रहे हैं वो इसमें डेफिनेटली जो है वो टाइपिंग के लिए उनको कॉल आ जाएगा। एससी में 35 से लेकर 38 के बीच में जिसका स्कोर है वो भी इसमें जो है उसको कॉल आ सकता, आ ही जाएगा इसमें। और ओबीसी में जो है क्योंकि इसमें काफ़ी कम कैंडिडेट्स रहते हैं, वैकेंसीज काफ़ी है इसमें, तो 35 38 के बीच में 35 तक जिसका स्कोर है वो इसमें आ जाएगा। और एक्स सर्विस मैन में 35 आई थिंक ये काफ़ी स्कोर है, ठीक है। तो इसमें जो जनरल स्टडी का आपका पोर्शन है वही मैटर आपका करेगा कि आपके उसमें कितने हैं। आपने जो आंसर की है उसको फाइनली उसको चेक कर लिया होगा, और कमेंट बॉक्स में आप मुझे लिख के बताइए कि कितना कितना आपका स्कोर है। तो 40 35 से लेकर कैटेगरी में और जनरल में 38 40 तक जो जिसका स्कोर है वो सीरियसली जो है वो टाइपिंग की तैयारी जो है वो उसको करें, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत 2-3 महीने का आपके पास समय है, ठीक है। तो एक्सेप्टेड डेट जो है वो टाइपिंग टेस्ट की कब ये होगा, इसमें भी बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है वो क्वेश्चंस पूछ रहे थे कि कब तक ये हो सकता है। तो देखो 21 मार्च को ये एग्ज़ाम हुआ है, तो अप्रैल मई तक, अप्रैल एंड या मई फर्स्ट वीक तक आप इसका रिजल्ट लेके चलो, और फिर इसके बाद शेड्यूल आपका जारी होगा। तो उसमें काफ़ी समय लगेगा क्योंकि बहुत सारे इसमें कैंडिडेट रहेंगे। तो मेरी जो परसेप्शन है इसमें जुलाई और अगस्त में आपका टाइपिंग का जो शेड्यूल है वो रहेगा। जुलाई और अगस्त में बुलाया जाएगा, जून एंड में भी बुलाया जा सकता है, लेकिन आप जुलाई और अगस्त में इसको मान के चलिए, ठीक है। और रिजल्ट में अगर देरी होती है तो फिर ये आगे भी जा सकता है, लेकिन जुलाई और अगस्त जो है वो एक्सेप्टेड इसकी डेट है, ठीक है। जो मैंने बात की है लोगों से उसके ऊपर मैं बेसिस के ऊपर कह रहा हूँ आपसे। और इसमें अप्रोक्सीमेटली जो है वो काफ़ी लंबा समय लगेगा आपका, ठीक है, लगभग 1-1.5 महीने का ये शेड्यूल रहेगा, क्योंकि 20,000 कैंडिडेट्स को टाइपिंग करवाना। और ये हमीरपुर में होता है, जो मैंने दिया था हमीरपुर में, बडू में एक जो इनका इंस्टीट्यूट है उसमें होता है, अब शायद चेंज हो गया हो। तो उसमें अप्रोक्सीमेटली जो है वो 500 कैंडिडेट्स ज़्यादा जो है वो दिन में एक दिन में नहीं बुलाएंगे, ठीक है। तो 500 करके आपको बुलाया जाएगा, 500 एक दिन, 500 दूसरे दिन, इस तरह से आपकी शेड्यूल रहेगा। तो इसमें 1.5 महीना लेके आप इसमें चलें, आपके रोल नंबर जारी कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो इसके इस तरह से इसको आपको बुलाया जाएगा। तो आपके पास 2-3 महीने का आपका टाइम है। और टाइपिंग की प्रिपरेशन के लिए जो है तो इसमें मैं फिर से आप किस तरह से आप इसको करें, तो टाइम कितना आपको चाहिए। देखिए टाइपिंग जो है वो इतना आसान नहीं है जितना कि आप समझ रहे होंगे। जो तो परफेक्ट है उनका तो ठीक है, लेकिन जो अभी जिन्होंने स्टार्ट किया है पिछले 2-3-4 महीनों से या पिछले 6 महीनों से कर रहे हैं, उनको बहुत सारा काम करने की ज़रूरत है। क्योंकि वहाँ जब हम यहाँ पे तो हम कर लेते हैं, हमारी स्पीड भी आ जाती है 30 40 50 वर्ड पर मिनट,
लेकिन जब हम वहाँ पे टेस्ट देने बैठते हैं, उसका जो एक प्रेशर होता है उस हॉल के अंदर, जिस सभी लोग कर रहे होते हैं आपके साथ, इकट्ठे कंप्यूटर वहाँ पे रहते हैं, ठीक है, और सभी कर रहे होते हैं, तो वो जो प्रेशर है 10 मिनट का आपके पास, क्योंकि टाइम रहता है 10 मिनट, ऐसे तो बहुत कम रहते हैं, ठीक है, तो उस प्रेशर को कितना लोग झेल पाते वो मैटर करता है। तो उसके लिए सबसे पहला क्या है कि आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको टाइम देना पड़ेगा। दिन में लगभग 6 घंटे, जब मैं इसको सीख रहा था तो 6-7 घंटे टाइपराइटर पे उस वक्त होती थी। तो टाइपराइटर काफ़ी टफ रहता था, अब तो कंप्यूटर है, कंप्यूटर पे काफ़ी इजी रहती है, लेकिन मैंने टाइप उस पर कंप्यूटर के ऊपर इसको दिया था, ठीक है। तो मैं अपना एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें 6-7 घंटे का आप समय दीजिए, 6 घंटे कम से कम आप दीजिए। और न्यूज़पेपर के जो उसमें ट्यूटोरियल आते हैं उसको टाइप कीजिए, और एक बुक आती है वो मैंने पिछले वीडियो में शेयर की थी, उस बुक को आप परचेज़ कीजिए, उसी में से मेन पैराग्राफ इसमें आपके रहते हैं। और इसमें जो मेन है आपका एक्यूरेसी पे आप ध्यान दीजिए, ठीक है। अगर आपकी स्पीड जो है वो 3000 आप स्टॉक लिखते हैं, आपकी 50 या 45 वर्ड पर मिनट आ रही है स्पीड, तो भी उसका कोई फायदा नहीं है अगर आपकी एक्यूरेसी नहीं है, तो आपके मार्क्स जो है वो कट जाएंगे, ठीक है। अगर आपने 5 स्टॉक गलत लगा दिए तो एक वर्ड आपका कट जाएगा, और आपकी 45 की स्पीड है तो वो माइनस हो जाएगी, ठीक है। तो एक्यूरेसी के ऊपर आप मेनली ध्यान दीजिए, एक एक वर्ड को ध्यान से कीजिए, ठीक है। तो 5 या 6 घंटे आप इसको दीजिए, और बार बार जो पैराग्राफ को रिपीट कीजिए। तो मेरी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं, और आपको टाइपिंग से रिगार्डिंग कोई बात करनी हो, कोई वीडियो आप इसमें चाहते हो, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैं ज़रूर कोशिश करूंगा कि उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है, कैसे जो है आपकी मिस्टेक्स को कैलकुलेट किया जाता है, कैसे स्पीड को कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। तो इसके ऊपर मैं आने वाले समय में है जो वो ज़रूर वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा। तो आई होप आपको इससे हेल्प मिली होगी। थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।